सभी वैष्णव भक्तों को जय श्री राधे। आज मैं आपको सुना रही हूँ बरसाने की होली में ठाकुर जी किस प्रकार सखियों के साथ लीलाएं करते हैं। उनमें से एक लीला का वर्णन मैं यहाँ आपके समक्ष कर रही हूँ। आप भी इस लीला को श्रवण कर आनंद लाभ प्राप्त करें। पास की ही एक गोपी बरसाने में ब्याही थी, सुंदर थी और जल्दी ही परिवार की प्रिय भी हो गई। उसका शील स्वभाव बड़ा ही सुंदर था और इस बहू ने जल्दी ही ससुराल को अपने वश में कर लिया था। अच्छे स्वभाव के चलते उसकी सास, ननद, जेठानी सब कहते इतना काम मत करो, पर ये बहुत अच्छी थी। मुस्कुराती रहती और अपना काम करती रहती। पर बाहर मत जा बहू, अभी तू छोटी है, बाहर मत जा, सासू मना करती। पर गोप वधू को बिना बाहर जाए कैसे चलेगा। अजी गोबर उठाना ही पड़ता है, गाय के लिए सानी लगानी ही पड़ती है, कंडे बनाने ही पड़ते हैं। अब बाहर न जाने से कैसे होगा। जाने लगी बाहर भी। गाय को घेरना, घास काटना कार्य तो होते ही हैं घर में। धीरे धीरे उस नई गोप वधू ने इन कार्यों में भी अपनी दक्षता का परिचय दिया। पर अब तो फाल्गुन का मस्त महीना आ गया था। बरसाने के लिए चले थे कन्हाई। फागुन की हवा में कुछ मत्तता होती ही है। युवा की क्या बात करें जी, वृद्धों में भी यौवन छलकता हुआ दिखाई देता है। समस्त प्रकृति ही एक नवीन चेतना, नया उमंग, नई स्फूर्ति का उन्मुक्त वितरण करने लग जाती है। और फिर होली, ओहो, ये होली तो ब्रजवासियों का निजी त्योहार है, सर्वाधिक प्रिय महामहोत्सव है। आज जिधर देखिए काजल लगाई, ललाट और कपोल पर चंदन से चित्रित किए, अटपटे वस्त्रों से सुसज्जित, पान चबाते हुए, गारी गाते हुए, गलबैयां दिए ग्वाल बालों की टोली मस्तानी अदा से घूम रही है। अरे कहीं दूर बरसाने की पहाड़ियों में कोई ब्रजवासिन मधुर कंठ से होरी गा रही है, कहीं परस्पर मीठी नोकझोंक हो रही है। बरसाने में मीठी छेड़छाड़, ऊधम, हंसी जिधर देखो उधर ही चल रहा है। अरे बहू, तू कहाँ जा रही है? देख, आज होरी है, आज हमारे बरसाने की होरी है, इसलिए तू निकले मत। सासू ने अपनी उस नवोड़ा बहू को समझाया। माँ, कुछ नहीं होगा मुझे बरसाने में सब जानते हैं, मैं बहुत मर्यादित हूँ। मेरी ओर इस बरसाने का कोई ग्वाला भी देखने की हिम्मत नहीं करता, डरता है। बहू बोलती गई। पर वो नंद का लाला, सासू जानती है कि ये नंद गांव वाले कितना उधम मचाते हैं। पिछली साल का पता है, पर इस नई बहू को नहीं पता, ना ये मानने वाली थी। तो इस ऊधम भरे होली के माहौल में वो मना करने पर भी घर से निकली यमुना जल भरने। अरे ये कौन है ऊधमी, टक्कर मार के चलो गयो। गुस्सा तो बहुत आया, पर कोई बात नहीं, उलझने से लाभ भी तो नहीं है ना। बहू आगे बढ़ती गई। भाभी, देवरते घूंघट कैसो। बड़ी मीठी आवाज थी, मिश्री से भी मीठी। बड़ा प्यारा सा अधिकार जता दिया था रसिक शेखर ने उस बाला के प्रति। उस वधू के मन में भी आया कि देखूं तो कैसा है ये मेरा देवर। जैसे ही घूंघट थोड़ा सा हटाया, बस तुरंत कन्हाई ने फेंट से गुलाल लेकर गालों में मसल दिया और हंसी, खिलखिलाती हंसी। दूर जाकर हंसने लगे जोर जोर से। अरे खूब जोर जोर से लाला हंसने लगे। पर इस वधू को आश्चर्य हो रहा है कि मैं कहाँ मर्यादा में रहने वाली, कोई पर पुरुष मुझे देख भी ले तो नजर झुका ले। मैं इतनी मर्यादित, पर ये कौन मेरे रंग लगा गया, और लगा भी नहीं गया मेरे कपोल को। उफ! और आश्चर्य ये कि मुझे अच्छा लग रहा है, मुझे बुरा नहीं लग रहा, मुझे क्रोध नहीं आ रहा। और उस वधू के कानों में सांवरे की हंसी गूंज रही है। क्या वो गया? देखूं तो। ऐसा विचार करके जैसे ही घूंघट को फिर हटाया,
भाभी मेरी गेंद तो दे जा। ओहो, ये तो यहीं खड़ा है और पीछे पड़ गया। मैं घूंघट करके हंसने लगी। मुझे अपने हंसने पर भी आश्चर्य हो रहा था कि ये कोई लड़का अभद्रता कर रहा है और मुझे हंसी आ रही है, पर है बड़ा सुंदर प्यारा सा छेला। भाभी मेरी गेंद चुराई है तूने, अजीब लड़का है ये तो। अब बहू को लगा बनावटी क्रोध करना ही पड़ेगा। घूंघट को हटाकर वो वधू चिल्लाई, झूठ बोलते हो, मैंने तुम्हारी गेंद देखी भी नहीं है। झूठे कौन हो तुम? ओहो, मेरी दोनों गेंद चुराई हैं तुमने भाभी। अब तो भाभी की विचित्र स्थिति हो गई। पर तब तक बहू, तू ठीक तो है ना? सासू और इस वधू का पति दोनों दूर से आते हुए दिखाई पड़े। बहू तो बैठ गई थी जमीन में। तलाशी लेने ही वाले थे श्याम सुंदर की, तभी बहू किसी ने रंग तो नहीं लगा दिया। बस जैसे ही श्याम सुंदर ने देखा इसके पति और सास आ गए हैं, वे भागे। श्याम सुंदर को दुख हुआ कि नहीं पता नहीं, पर उस बेचारी बहू को बड़ा ही दुख हुआ कि ये सास और खसम क्यों आ गई। उस वधू की वेदना को कोई संवेदनशील व्यक्ति ही समझ सकता है। श्याम सुंदर तलाशी ले रहे थे, पर अपना माथा पकड़कर बैठी है ये वधू। इसको भी प्रेम रंग चढ़ गया है, श्याम सुंदर का प्रेम रंग। ऐसी है हमारे श्याम सुंदर की प्रेम रंग की लीला। बोलो भक्त और भगवान की जय। होली के रसिया की जय।